हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में जानते हैं जिंक डीएक्स सिरप के फायदे, नुकसान और सेवन करने की पूरी जानकारी। अब जानते हैं जिंक डीएक्स सिरप के फायदे। जिंक डीएक्स सिरप सूखी खांसी के लिए फायदेमंद है। सूखी खांसी, जिसे नॉन प्रोडक्टिव कफ भी कहा जाता है, ऐसी खांसी है जिसमें कोई कफ या बलगम नहीं बनता है। ऐसे खांसी में जिंक डीएक्स सिरप फायदेमंद है। जैसे गले में जलन होना, आंखों में पानी आना, छींक आना, नाक में जलन होना इत्यादि में भी जिंक डीएक्स सिरप फायदेमंद है। जिंक डीएक्स सिरप आमतौर पर कुछ मिनटों के भीतर काम करना शुरू कर देता है और आपको सूखी खांसी से राहत देता है। अब जानते हैं जिंक डीएक्स सिरप के कंपोजिशन के बारे में। तो इसमें डेक्सोमेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड आईपी 10 mg, फेनलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg, क्लोरिफेरामाइन मेलेट 2 mg इत्यादि से इसे बनाया जाता है। अब जानते हैं जिंक डीएक्स सिरप के सेवन विधि के बारे में। तो 3 से 5 साल के बच्चे को 2.5 ml यानी आधा चम्मच सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं। 5 से 12 साल के बच्चे को 5 ml यानी 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं। 15 साल के ऊपर के लोगों को 5 ml यानी 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं। यह सिरप को खाना खाने से पहले या बाद में ले सकते हैं। जिंक डीएक्स सिरप का सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। अब जानते हैं जिंक डीएक्स सिरप के नुकसान के बारे में। तो जिंक डीएक्स सिरप को अधिक मात्रा में सेवन न करें, आपको इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे मिचली आना, उल्टी, भूख में कमी, सिर दर्द इत्यादि साइड इफेक्ट हो दिखे तो आप डॉक्टर की सलाह जरूर लें। ध्यान रहे, गर्भवती महिला व छोटे बच्चे को और दूध पिलाने वाली माताएं इस सिरप का सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। जिंक डीएक्स सिरप आपको कोई भी मेडिकल शॉप में या मार्केट में आराम से मिल जाएंगी। वैसे तो आप ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। बात करते हैं इसकी एमआरपी के बारे में। तो एमआरपी 116 रुपीज़ की एमआरपी है और आपको 100 ml की सिरप मिलती है। फ्रेंड्स, ये है जिंक डीएक्स सिरप की पूरी जानकारी। अगर आपको किसी प्रकार का सवाल हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हो फ्रेंड्स। ठीक है, धन्यवाद।